सुनो, कितनी मोहब्बत करते थे अपनी बीवी से। मेरी तरफ देखकर बोला, बेइंतहा। चलो तलाक से पहले उस मोहब्बत को याद करते हैं। चलो मान लिया तुम्हारी बीवी ने तुम्हारी गुस्ताखी कर दी, उसे कुछ लम्हे के लिए भूल जाते हैं। चलो तलाक दे दो तुम। जिस हमसफर से तुम बेपनाह मोहब्बत करते थे वो तुमसे बिछड़ जाती है, तुम उसे अपना हाथ छुड़ा लेते हो, तुम उसके लिए, वो तुम्हारे लिए अजनबी हो जाती है। चलो सोचो तो सही, तुम्हारी मोहब्बतें रायगा जाती हैं, तुम पत्थर दिल होकर अना में छोड़ देते हो। जिसके सर दर्द पे तुम परेशान हो जाते थे उसे जिंदगी भर का दर्द दे देते हो। तुमने छोड़ दिया, बच्चे बेगुनाह फना हो गए। तुम्हारी बीवी कुछ साल माँ बाप के घर रहती है, फिर उसके माँ बाप बेटी का बोझ कम करने के लिए किसी तलाक याफ्ता शराबी या किसी बूढ़े से उसका निकाह कर देते हैं। वो ना चाहते हुए अपनी जिंदगी को खाक होता देखती है। वो तुम्हारी ठुकराई हुई जिंदा लाश बनकर सर झुकाए गमों की दलदल में डूबने लगती है। फिर कोई और उसका हमसफर बन जाता है। वो तुम्हारे पास लौटना चाहती हो, लेकिन बहुत देर हो चुकी हो। तुमको भी एहसास होने लगे तुमने उसे छोड़कर गलती की। बात इतनी बड़ी नहीं थी जितनी तुमने बढ़ा ली थी। लोगों की सुनकर अपना घर उजाड़ लो, तुम उसे याद करो, उसकी वफाएं याद करो। तुम्हारे बच्चे माँ को तलाश करें, तुम उसे घर लाना चाहो, तुम्हारा दिल फट जाना चाहता हो। फिर तुमको कोई बताए वो बेचारी बहुत दर्दनाक जिंदगी गुजार रही है। तुम जो उसे दुनिया की हर खुशी देने की बात करते हो, हर महीने उसे शॉपिंग करवाते हो, तुम्हारे बाद ईद को भी नए कपड़े ना पहने। कभी तुम उसे देख लो, वो हारी हुई जिंदा लाश तुमसे अपना गुनाह पूछ रही हो, तब तुमको मेरी बातें याद आए कि दोस्त ने रोका था कि तलाक ना देना। औरत ने दुनिया की सर्द हवा महसूस नहीं की होती। वो कभी गुस्से में कुछ बोल दे तो दरगुजर कर जाना। वो मोहब्बत में गिरफ्तार कभी गुस्ताखी कर बैठे तो नफरत की आग जलाने की बजाय सब्र से उसे मोहब्बत का दिया जलाकर उसे माफ करके सीने लगा ले। मेरे दोस्त की आंखों में बेतहाशा आंसू थे। वो बिना कुछ कहे घर को भागा। घर दाखिल हुआ, बीवी बच्चों को गोद में लिए उदास बैठी थी। असद घर दाखिल हुआ। असद ने अपनी बीवी की तरफ देखा और बोला, कमरे में आओ, मुझे तुमसे बात करनी है। उसकी बीवी डर रही थी, कमरे में गई।